आहे। प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आने वाली लोकल 10:07 की मुंबई छत्रपति शिवाजी टर्मिनस के लिए 12 डिब्बों की धीमी लोकल है। 10:07 मुंबई छत्रपति शिवाजी टर्मिनसला जाणारी 12 डब्यांची धीमी लोकल थोड्या वेळात प्लॅटफॉर्म क्रमांक 2 वर येत आहे। 10:07 की मुंबई छत्रपति शिवाजी टर्मिनस जाने वाली 12 डिब्बों की धीमी लोकल थोड़े ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है।